अगर आपने गलती से भी इस मशीन को छू लिया तो आपको लग सकता है कि आपकी उंगली तुरंत ही कट जाएगी, लेकिन सच्चाई तो कुछ और ही है। चलो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले अभी आपकी उंगली बिल्कुल ठीक है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। तो देखो, आजकल कुछ एडवांस टेबलर्स इतने स्मार्ट होते हैं कि वह लकड़ी और इंसानी त्वचा में फर्क कर सकते हैं। जैसे ही आपकी उंगली ब्लेड को छूती है, मशीन तुरंत समझ जाती है कि यह लकड़ी नहीं है, क्योंकि हमारी त्वचा में हल्का करंट होता है और मशीन उसी को पहचान लेती है। जैसे ही मशीन को यह सिग्नल मिलता है, एक सेफ्टी सिस्टम एक्टिव हो जाता है और सिर्फ 5 मिली से में ब्लेड